रेगिस्तान में घूमते हुए हरा तोता और उसका बच्चा एक चमकता हुआ नीला पत्थर उठाते हैं। जैसे ही उसे छूते हैं, पत्थर चमकने लगता है और अचानक उनके सामने एक पुराना नक्शा प्रकट होता है। नक्शे में उड़ते घर का रास्ता बना होता है। दोनों उत्साहित होकर सफर शुरू करते हैं। कई टीलों को पार करने के बाद उन्हें रेत में दबा एक छोटा सा जादुई घर मिलता है। वे उसे साफ करते हैं तो वह धीरे धीरे हवा में उठने लगता है। बच्चा खुश होकर चिल्लाता है, पापा, अब हम आसमान में रहने वाले तोते हैं। अगर कहानी पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।